एक्टर गोविंदा के पैर में लगी गोली, अपनी ही रिवॉल्वर से फायरिंग, अस्पताल में भर्ती। बॉलीवुड एक्टर गोविंदा गोली लगने से घायल हो गए हैं। अपनी लाइसेंसी रिवॉल्वर से गलती से गोली चलने के कारण एक्टर के पैर में गोली लग गई। बॉलीवुड एक्टर गोविंदा को गोली लगने की खबर आ रही है। मिली जानकारी के मुताबिक गोविंदा को पैर में गोली लगी है। उन्हीं की बंदूक से गलती से फायरिंग हो गई और गोली पैर में लग गई। एक्टर को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मुंबई पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि अभिनेता और शिवसेना नेता गोविंदा को आज सुबह अपनी ही रिवॉल्वर से पैर में गोली लगने के बाद नजदीकी अस्पताल ले जाया गया है और उनकी हालत स्थिर है। पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि गोविंदा तड़के करीब 4:45 पर अपने जुहू स्थित घर से निकलने वाले थे, तभी रिवॉल्वर से गलती से गोली चल गई जो उनके पैर में लगी। उन्होंने पुलिस से किसी के खिलाफ कोई शिकायत दर्ज नहीं कराई है। एक्टर को इलाज के लिए नजदीकी क्रिटिकल केयर अस्पताल ले जाया गया है। वहीं एक्टर के मैनेजर का बयान सामने आया है। मैनेजर ने बताया कि हमें कोलकाता में एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए जाना था। सुबह 6 बजे हमारी फ्लाइट थी और मैं एयरपोर्ट पहुंच गया था। गोविंदा जी अपने घर से एयरपोर्ट के लिए निकलने ही वाले थे कि तभी ये दुर्घटना हो गई। मैनेजर ने हादसे को लेकर बताया कि रिवॉल्वर अलमारी में रखते समय गलती से गिर गई और उससे गोली चल गई। ईश्वर की कृपा रही कि गोविंदा जी को सिर्फ पैर में गोली लगी है और कोई गंभीर स्थिति नहीं है। डॉक्टर ने गोली निकाल दी है और उनके हालात ठीक है, वे अभी अस्पताल में है। सभी दर्शकों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।